कटान रोको संघर्ष मोर्चा जिंदाबाद जिंदाबाद। कटान रोको संघर्ष मोर्चा हमें किसी से बैर नहीं, हर सके तो खैर नहीं, हमें किसी से बैर नहीं, हर सके तो खैर नहीं। आवाज दो। इसके हम लोगों ने शिकायत सिंचाई विभाग को कई बार बताया, लिखित में भी दिया गया है और सांसद जी को भी अवगत कराया था कि ये बंधा जो है गुणवत्ता विहीन कार्य कराया गया है, इसमें ये टिकेगा नहीं। तो बरसात शुरू नहीं हुई और 350 मीटर बंधा फट चुका है। वहन से हम जब उनके शिकायत करे लगा तो कहाँ से नहीं दर्ज हुई जी, बताना उनका रोज जो है बतावत रहे, लेकिन वो यही जो है आश्वासन देते रहे कि आज नहीं कल आएंगे, आज नहीं कल आएंगे। और आज जो है ये स्थिति है कि हमारा 300 मीटर तटबंध जो है वो कट गया है। कम से कम 50 गाँव यहाँ से तंबोर तक फिर इतना पानी हो जाता। अब तो अभी इस बार तो पानी भी नदी में नहीं आया है, तब ये धंसने लगी है। और जब पानी ओवरफ्लो होता है तो पानी यहाँ से तंबोर तक फिर नाव का सहारा लेता है। क्या आप भी महंगी दवाओं के भारी बिल से परेशान हैं? तो चिंता छोड़िए, आपके अपने तंबोर में खुला है प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र। यहाँ वही असरदार दवाएं 50% से 80% तक सस्ती पाएं। आज ही अपना पर्चा लेकर आएं और भारी बचत का लाभ उठाएं। हमारा पता है CHC तंबोर, जनपद सीतापुर। अधिक जानकारी के लिए फ़ोन उठाएं और कॉल करें। हमारा संपर्क सूत्र है 9458663137। नमस्कार, मैं हूं नफीस अहमद और स्वागत है आप सभी का न्यूज़ 9 लाइव टीवी में। जो तस्वीरें इस वक्त टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं वे सीतापुर के ब्लॉक बेहटा स्थित ग्राम बसंतापुर की हैं। तस्वीरों में साफ देखा जा सकता है कि शारदा नदी के किनारे बना तटबंध किस तरह धंस रहा है। तस्वीरें सच बयां कर रही हैं कि करोड़ों रुपए की लागत से बनी इस परियोजना को भारी नुकसान पहुंचा है और मानसून की मूसलाधार बारिश से पहले ही तटबंध कैसे बैठने लगा है। ऐसे में सवाल ये है कि काम पूरा होने के महज 1 महीने के भीतर ये तटबंध कैसे बैठने लगा है। एक तरफ जहां तटबंध के क्षतिग्रस्त होने की तस्वीरें कैमरे में कैद हैं, वहीं दूसरी तरफ स्थानीय ग्रामीणों का सीधा आरोप है कि इसमें व्यापक स्तर पर भ्रष्टाचार और मानक विहीन सामग्री का इस्तेमाल हुआ है। क्या ये वाकई कुदरती बहाव का असर है या फिर इस घटिया निर्माण का नतीजा? आइए पड़ताल करते हैं इस पूरे मामले की। बसंतापुर क्षेत्र को शारदा नदी के कटान से बचाने के लिए सिंचाई विभाग द्वारा 661 करोड़ रुपए की भारी भरकम लागत से तटबंध का निर्माण कराया गया था। कागजों में 30 जून को काम पूरा होना दर्ज किया गया, लेकिन महज 1 महीने के भीतर ही जियो ट्यूब धंसने लगी, जिसकी तस्वीरें आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ग्रामीणों का आरोप है कि करीब 1,46,000 क्यूसेक पानी के बहाव में ही यह परियोजना ताश के पत्तों की तरह ढह गई। अभी सावन और भादों का महीना बाकी है, जब नदी का जलस्तर और बढ़ेगा। ऐसे में ग्रामीण खौफ के साए में जीने को मजबूर हैं। क्या नाम है आपका? हमारा नाम संजय गुप्ता है। संजय गुप्ता जी, आपने पूर्व में आपके द्वारा शिकायत दर्ज कराई गई थी कि तटबंध कार्य में गुणवत्ता की अनदेखी की जा रही है। क्या मामला है? मामला ये है, हमारे वहाँ 2017 से कटान बराबर चल रहा है, लेकिन परियोजनाएं होती रहती हैं, हुई। लेकिन इस बार जो परियोजना हुई 6 करोड़ 61 लाख की, उसमें बिल्कुल मानक विहीन कार्य हुआ। अगर कोई व्यक्ति यहाँ पर अगर कहता है कि यहाँ पर ऐसे बोरी नहीं ऐसे लगेंगी, लेकिन किसी की इन लोगों ने की नहीं सुनी। और जबकि यहाँ पर ना तो एक्सचेंज साहब आते थे, ना SDO साहब आते थे, यदा कदा कहीं आ गए, एक्सचेंज साहब तो आए ही नहीं है। और कहते हैं कि यहाँ उधर फटा हुआ था, तब कह रहे थे इसमें कोई किसी ने हंसिया मार दिया। कहीं इतने पानी में जाकर के कोई हंसिया मारेगा, उसमें हंसिया से जियो बैक कट जाएगा। अब ये लमसम 300 मीटर परियोजना धस गई है, इसका जिम्मेदार कौन है? अब इसे यहाँ पर बता दें, फरुहा लेके आए थे, यहाँ से खोद दिया है, उससे धसने लगी है। ये बातें बता रही है। कितनी लागत से परियोजना का निर्माण किया जा रहा है? ये 6 करोड़ 61 लाख की परियोजना से। 6,61 करोड़ जी, 6 करोड़ 61 लाख। 6 करोड़ 61 लाख। तो क्या लगता है किसकी कमी इसमें है? इसमें पूरी कमी सिंचाई विभाग की है। सिंचाई विभाग की। सबसे ज्यादा जिम्मेदार कौन सा अधिकारी है? इसमें एक्सचेंज साहब है
विशाल पोरवाल जी। तो क्या उनसे ये नहीं कहा कि गुणवत्ता का क्यों नहीं ध्यान रखा जा रहा है? इसमें बराबर हमारे बीन भैया ने बराबर उनसे बराबर बात करते रहे हैं, रोजाना एक बार 24 घंटे में बात की, लेकिन ये बताया हम आ जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर देखने भी नहीं आए। अगर ये तटबंध टूटता है तो कितने गांव प्रभावित होंगे? कम से कम 50 गाँव यहाँ से तंबौर तक, फिर इतना पानी हो जाता। अब तो अभी इस बार तो पानी भी नदी में नहीं आया है, तब ये धंसने लगी है, और जब पानी ओवरफ्लो होता है तो पानी यहाँ से तंबौर तो फिर नाव का सहारा ले। पंकज कुमार सिंह कहाँ के रहने वाले हैं? बसंतापुर के। बसंतापुर के। जी। किन समस्याओं को लेकर के शारदा नदी के तट पर आए हैं? समस्या है कटान कहाँ लेकर आए हैं हम लोग। कटान ये जो है नदी करती है, जो बंधा बनाया गया था इस वर्ष, तो इस वर्ष का बंधा 6 करोड़ 61 लाख की लागत से बनाया गया, जो अभी बरसात भी शुरू नहीं हुई है और नदी में जो है ओवरफ्लो भी नहीं हुआ, पानी भी नहीं अच्छी तरीके से आया है और 300 मीटर बंधा क्षतिग्रस्त हो गया है। इसके हम लोगों ने शिकायत सिंचाई विभाग को कई बार बताया, लिखित में भी दिया गया है, और सांसद जी को भी अवगत कराया था कि ये बंधा जो है गुणवत्ता विहीन कार्य कराया गया है, इसमें ये टिकेगा नहीं। तो बरसात भी शुरू नहीं हुई और 350 मीटर बंधा फट चुका है। तो पूर्व सांसद के द्वारा क्या आपको आश्वासन दिया? ये आश्वासन दिया गया था कि मुख्यमंत्री जी को लिखित में चिट्ठी जो तुम आप लोगों ने दी है वो हम भेज देंगे और इस पर जो है उचित कार्यवाही की जाएगी। कितने दिन बीत गए हैं? दिन एक हफ्ता लगभग हो गए। एक हफ्ता। क्या अभी तक निकल करके आया उससे कुछ नहीं निकल के आया है, जबकि बंधा टूट गया है और कोई जिम्मेदार अधिकारी देखने नहीं आता है। यहाँ पर मुंशियों के द्वारा काम करवाया जाता है, जहाँ पर बंधा टूटता वहाँ पर 1000 बोरी डंप करवा दी जाती हैं, सिर्फ खाना पूर्ति की जाती है और कोई कारगर काम नहीं कराया जा रहा। नहीं किया जा रहा है। हाँ। अगर तटबंध टूटता है, हाँ, क्षतिग्रस्त होता है तो कितने गांव प्रभावित होंगे? लगभग दर्जनों गांव प्रभावित होंगे। और क्या, इससे पहले भी क्या तटबंध टूट चुका है? इससे पहले 2 बार टूट चुका है, बाढ़ भी आई है, तंबौर तक पानी भर जाता है, डिग्री कॉलेज तक पहुंच जाता है, लोगों बच्चों की पढ़ाइयाँ बाधित हो जाती है, हम लोगों को चारा लाने में दिक्कत होती है। अरे बाढ़ में तो बहुत सारी दिक्कतें झेलनी पड़ती है। तो सबसे ज्यादा जिम्मेदार कौन है? सबसे बड़ी समस्या है कटान। अगर कटान होता है तो परियोजना पर जो कार्य किया गया है, जिसमें आप बता रहे हैं गुणवत्तापूर्ण नहीं हुआ है, हाँ, तो इसमें सबसे जिम्मेदार कौन सा अधिकारी है जिसके द्वारा अनदेखी की गई है गुणवत्ता की? 2 बार हम लोग विशाल पोरवाल जी को सीतापुर जाकर मिले और पोरवाल कौन है? विशाल पोरवाल जो है एक्सियन साहब हैं, उनसे हम लोगों ने मिला और कहा कि ये है परियोजना का काम शुरू हो गया है, सर आप देख लीजिए, अपने हिसाब से करवाइए काम, अच्छा काम हो जाएगा तो हम लोगों को निजात मिलेगी। लेकिन जो है वो बहाना बनाकर टालते रहे और आए नहीं देखने के लिए। अब परियोजना का काम हो गया तो अभी 15 दिन हुए तब आए थे, तो हम लोगों पर ही आरोप लगाकर चले गए। विनीत कुमार, कटान रोको संघर्ष मोर्चा प्रतिनिधि, बसंतापुर। क्या समस्या है, आखिर क्यों आप लोग तटबंध पर आए हुए हैं? समस्या बहुत दिन से है और बहुत बड़ी समस्या है, और समस्या क्या कोई निदान अभी तक नहीं हुआ है। स्थायी समाधान के लिए जो है बराबर हम लोग गुहार लगाते रहे। किसको आपने शिकायत दर्ज कराई? हमने जो है जिला अधिकारी को भी जो है शिकायत दी थी और माननीय मुख्यमंत्री जी को भी भेजी है। हमारे जो पिछड़ा वर्ग अध्यक्ष श्री राजेश वर्मा जी हैं, उनके माध्यम से हमने मुख्यमंत्री जी को भी चिट्ठी दी है। तो क्या आश्वासन दिया गया इसके बारे में? आश्वासन ये दिया था कि हम ये जो है चिट्ठी आपकी पहुंचाएंगे, वहां तक पहुंचाएंगे। हाँ। तो किन समस्याओं को लेकर के आपने प्रार्थना पत्र उनको मुख्यमंत्री संबोधित सौंपा है? तो ये जो है समस्या यही है कि जो हमारे वहाँ तटबंध बना है, ये तटबंध हर साल बनता है और हर साल बाढ़ में कटता है, तो इसके लिए हमको चाहिए स्थायी समाधान। क्योंकि हर बार जो है 2 बीघा 3 बीघा इस तरह से लोगों के खेत कटते हैं, कुल टोटल जो है 50-100 बीघा इस तरह से कट जाते हैं। तो बताया ये भी जा रहा है कि 6 करोड़ 61 लाख रुपए की आपके यहाँ परियोजना स्वीकृत हुई थी, उस पर कार्य भी हुआ था, फिर क्यों करती है? अब ये चीज तो जो है वह जान सकते हैं अधिकारी, क्योंकि हम तो यूँ जान रहे हैं कि हमारी परियोजना जो नहीं बनी तो यह कट फिर आखिर का है। क्यों कट गई, इसके बारे में किसकी कमियां नजर आ रही हैं, इसके बारे में भी तो ये जो है सिंचाई विभाग की कमी है। सिंचाई विभाग हाँ। सबसे बड़ा जिम्मेदार कौन अधिकारी है इसमें? सबसे बड़े जिम्मेदार एक्शन साहब है, विशाल पोरवाल जी।
तो क्या उनसे शिकायत नहीं दर्ज कराई? वहन से हम जब उनके शिकायत करे लगा तो कहाँ से दर्ज हुई जी बताइए आप। के लिए बताने की गुणवत्ता बताना उनका रोज जो है बतावत रहन, फिर क्या उनके लेकिन द्वारा वो बताया? यही जो है आश्वासन देते रहे कि आज नहीं कल आएंगे, आज नहीं कल आएंगे। और आज जो है ये स्थिति है कि हमारा 300 मीटर तटबंध जो है वो कट गया है और अभी तक यहाँ पर जो है कोई नहीं आया है, कोई जिम्मेदार व्यक्ति नहीं आता है। 30 जून को काम खत्म दिखाया गया और 20 जुलाई से ही सब धंसने लगा। एक महीने भी नहीं टिका 661 करोड़ का निर्माण। सरकार को तुरंत इस मामले की जांच करानी चाहिए और दोषियों पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। तस्वीरें इस बात की तस्दीक करती हैं कि 661 करोड़ रुपए की परियोजना धंस रही है, लेकिन भ्रष्टाचार और घटिया निर्माण के जो ग्रामीणों द्वारा आरोप लगाए गए हैं उनकी सच्चाई निष्पक्ष प्रशासनिक जांच के बाद ही पूरी तरह स्पष्ट हो पाएगी। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, बाकी और भी ऐसे ही इन तमाम खबरों के लिए बने रहें और देखते रहें न्यूज़ 9 लाइव टीवी। अब चाहेंगे इजाजत, नमस्कार।